हेलो, वेलकम टू माय चैनल हेल्दी लाइफ। फ्रेंड्स, आज मैं जो एक्यूप्रेशर पॉइंट आपको बताने लगी हूँ। जैसे देखो, हमें पेन होती है, हमारे शरीर में अगर दर्द होती है, पेन होती है, तो तकलीफ हमें हमें होती है ना, उससे तकलीफ। ठीक है, बीमार हुए हम, जो इंसान बीमार होता है उसी को तकलीफ होती है। ठीक है, खराटे लेना जो है वो एक तरह से बीमारी भी कह सकते हैं, लेकिन उसके द्वारा ऐसे होता है कि जो इंसान खराटे ले रहा है उसको पता नहीं चलता कि वो खराटे ले रहा है, लेकिन जो उसके साथ इंसान होता है सोया, तो उसको उसकी आवाज़ से उसकी नींद जो है डिस्टर्ब होती है, उसको नींद नहीं आती। वही मैं बता रही हूँ ना आपको कि अगर पेन हो रही हो शरीर में तो हमें खुद को पता चलता है उससे कि हमारे शरीर में पेन हो रही है, दर्द हो रही है, जब कोई तकलीफ है हमें। लेकिन जब कोई इंसान खराटे ले रहा है तो उसको नहीं पता चलता इसका कि वो खराटे ले रहा है, लेकिन दूसरा इंसान जो होता है उसके पास में, उसको उसका पता चलता है। उसकी नींद खराब हो जाती है, कई बार कभी कभी तो होता है कि उसको नींद नहीं आती। एक जने के खराटे लेने से दूसरा इंसान जो है उसको नींद भी नहीं आती। तो आज मैं आपको खराटे ठीक करने के लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट बताऊंगी। फ्रेंड्स, अगर अभी तक किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साइड पे बेल का बटन होगा, उसको दबा दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। देखिए फ्रेंड्स, अगर किसी को भी खराटे आते हैं, किसी को भी खराटे आते हैं, तो उसको ठीक करने के लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट जो है उसको बता रही हूँ मैं। देखिए, हमारी जो रिस्ट जो है, रिस्ट जहाँ पे रिस्ट की बिल्कुल जो जहाँ शुरू होती है ना वो रिस्ट है, इसको हमने अपने नाक के इस हिस्से पर लगाना है। ठीक है, जो रिस्ट है इसको हमने नाक के इस हिस्से पे लगाना है, जहाँ पे, ठीक है, ये ऐसे लगाएंगे हम। और इस फिंगर को, जो हमारी मिडल फिंगर है, जहाँ पर टच करेगी सिर में, वही हमारा पॉइंट होगा। उस पॉइंट को हमने दबाना है। ठीक है, उस पॉइंट को दबाएंगे हम, तो उससे हमारी खराटे लेने की जो आदत है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी। देखिए पॉइंट कैसे है, मैं आपको लोकेशन बता रही हूँ। रिस्ट जो है, जहाँ से बिल्कुल, जहाँ से हमने अपना नाक पे लगाना, जहाँ पे, और जहाँ पे हमने फिंगर रखनी है। देखिए, जहाँ हमारी जो फिंगर पहुँची है, ये हमारा पॉइंट जो है। ठीक है, ये पॉइंट जो है, इस पॉइंट को हम जब दबाएंगे, प्रेस करेंगे बार बार, दिन में कम से कम 4 से 5 बार हम प्रेस करेंगे, तो उससे हमारी जो है खराटे लेने की आदत जो है वो हट जाएगी, धीरे धीरे कम हो जाएगी और फिर बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। खराटे लेने की आदत जो है वो ख़त्म हो जाएगी, फिर हमें खराटे नहीं आएंगे। एक बार देख लीजिए, हमारी जो रिस्ट है, रिस्ट को हमने नाक के इस हिस्से पर लगाना है, और जहाँ पर मिडल फिंगर हमारी जहाँ टच होगी सिर में, देखिए, ये जो हमारा पॉइंट है, इस पॉइंट को हमने दबाना है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। अगर आपको कोई भी हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम हो तो मुझे आप कमेंट्स में बता सकते हो, मैं उस पर ये वीडियो बना दूँगी। अब मैं मिलूँगी आपको आने वाली अपनी नई वीडियो में। ओके, थैंक यू।